कोल्ड, कॉफ, साइनस कंजेशन और इम्यूनिटी लो यानी जल्दी बीमार हो जाना। ये काढ़ा नोट कीजिए, ये है आयुर्वेद का रामबाण। 4 पत्ते तुलसी, थोड़ा सा जिंजर, चुटकी भर ब्लैक पेपर और थोड़ी सी मुलेठी डाल दीजिए गर्म पानी में और उबाल दो स्लो आंच पर। बन गया काढ़ा। देखिए, काढ़ा पीने से भैया इम्यूनिटी बूस्ट होती है, लंग्स साफ हो रहे हैं, बार बार होने वाला इन्फेक्शन और बुखार उससे राहत मिल रही है, और हाँ, साइनस की ब्लॉकेजेस भी खुल जाती हैं। एंटीबायोटिक्स की जगह 7 दिन ये काढ़ा ट्राई कर लीजिए और ऐसे ही आयुर्वेदिक नुस्खों के लिए हम योग के साथ जुड़े रहिए। राधे राधे।